और किसान भाई आपको गेयर बक्से की भी 1 साल की गारंटी मिलेगी, यानी 1 साल के अंदर आपकी गेयर बक्से में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आती है, पुराना देना है और नया लेना है, यानी कि इस मशीन की आपको 1 साल की गारंटी मिलेगी। ओरिजिनल पुजारी की 8 mm की ब्लेड मिल रही है। हमने 1 ट्रॉली चारा काटा है, लेकिन इसकी धार वैसे की वैसे ही है। अब आपको बताते हैं कि इस मशीन की कैपेसिटी ज़्यादा क्यों हो जाती है किसान भाई, और कटिंग अच्छी क्यों आती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पीछे से इस हेड का मुंह 13 इंची है, आगे से 11 इंची है, यानी कि ये मशीन अपना जो भी ज्वार बाजरी माल रहेगी उसकी लेने की कैपेसिटी ज़्यादा रहेगी।